ये है टायर इन्फ्लेटर सिस्टम जो है वो H6 HEV में आता है। ठीक है, इसको ऑपरेट करने के लिए ये इसकी पावर आउटलेट है जो आप लगाएंगे 12 वोल्ट की सॉकेट में, और ये है जो आपका लिक्विड में जाके लगेगा। ये लिक्विड यहाँ से ये वाला पाइप इधर फिट करेंगे आप, इसको आप लगाएंगे टायर के अंदर, और उसके बाद इस बटन को ऑन करेंगे और यहाँ पे आके 40 और 30 के सेंटर में आके 35, तो 35 PSI तक आपने प्रेशर को मेंटेन करना है, और ये आपका पंचर भी फिल कर देगी और टायर की प्रेशर भी मेंटेन कर देगी। लेकिन इसकी जो स्पीड लिमिट है वो 80 किलोमीटर है और 50 माइल्स ये मेंशन है हेयर, मतलब एट हियर दे ऑल आर मेंशन हियर 80 and 50 किलोमीटर एंड 50 माइल्स।